क्योंकि ये बैटरी पहले से खुली हुई है, ऑलरेडी चेंज की हुई है, तो हम इसको डायरेक्ट निकालने की ट्राई करेंगे। ये देखिए, ये हमारी आईफोन की बैटरी है। इसकी स्ट्रिप ये होती है। स्ट्रिप में प्लस कौन सा है, माइनस कौन सा है, ये चेक करने के लिए हमको यहाँ पे उसका सिंबल दिया होता है। इससे हमको पता चल जाता है कि इसमें से प्लस कौन सी है और माइनस कौन सी है। ये हम क्यों चेक कर रहे हैं, जब बैटरी को हमको बूस्ट करना हो इन केस, तो हमको प्लस और माइनस देखकर ही बूस्ट करना पड़ता है ना। यानी कि बैटरी का वोल्टेज 3.7 से कम होगा तो हमको बूस्ट करना पड़ेगा। बूस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे बैटरी को 12 वोल्ट पे, बैटरी का बूस्टर है उसको 12 वोल्ट पे सेट करेंगे और प्लस टू प्लस माइनस टू माइनस इसको रख कर बूस्ट कर लेंगे। ठीक है, ये हमारी हो गई बैटरी। ठीक है, अब हमको इसके बाकी के स्ट्रिप्स भी निकालने हैं। देखिए, ये जो लगा हुआ है ना नीचे ब्लैक कलर का नज़र आ रहा है ना, ये हमारा रिंगर है। क्या चीज़ है, इसमें रिंगर लगा हुआ है, प्लस इसकी स्ट्रिप ये आई हुई है, तो हम इसको भी प्यार मोहब्बत से निकाल लेंगे। ठीक है, जैसे ही मैंने ये स्ट्रिप निकाला, यहाँ पे हमको 2 स्क्रू मिल गए, तो हम एक अच्छा वाला स्क्रू ठीक है, स्क्रू को खोल लेंगे सारे स्क्रू। ठीक है,